कई सारे यूट्यूबर्स की पहली चॉइस है ये बोया का BY-M1 माइक, जो इंडोर शूट के लिए काफ़ी परफेक्ट है। और इस माइक को आप यूज़ कर सकते हो कैमरा और स्मार्टफोन दोनों में। बस ये स्विच अप करने पे कैमरा पे कनेक्ट होगा, स्विच डाउन करने पे स्मार्टफोन पे। 800 रुपीज़ में आने वाला ये माइक, इसकी बिल्ड क्वालिटी काफ़ी अच्छी है। ये मेटल का बना हुआ है और यहाँ पे आती है एक छोटी सी बैटरी। ये जो बैटरी है 8 से 9 महीने इजीली वर्क करती है। और ये मल्टीपल डिवाइसेस का माइक है, जिसे आप ये 3.5 mm जैक जो है मोबाइल और यूज़ कर सकते हो। और उसी के इस जैक को आप यूज़ कर सकते हो कोई ऑडियो रिकॉर्डर में या फिर आपके कैमरा में। और ये काफ़ी अच्छे तरीके से काम करते हैं और इससे आपकी ऑडियो क्वालिटी काफ़ी इम्प्रूव होती है।